Hello students, welcome to an academy platform. This platform provides you daily live classes, structured courses, live test quizzes, and unlimited access on subscription. Also download an academy learning app. This is available on Google Play as well as Apple App Store. This is about me. This is my Telegram. This is my academy profile link. These are the examples of the structured courses available on the platform. These are the different subscription plans on the platform. For example, if you go with Plus, you have live classes, series, unlimited practice, structure schedule. If you choose Iconic, you have this additional plan where personalized attention is provided. Okay, all these plans are available at 10% discount if you apply the code AMITPS. Okay. These are GS subscription plans, again available at 10% discount. Apply the code with PS. Now, a summit is going to take place today, and you can register for it. These are the speakers on the summit. Okay, these are the guides for events, and these are special badges which are going to start. For example, this badge is starting from 1st Feb. This also is starting from 6th Feb. You can join the badges also. Okay, lastly, Iconic subscription price is going to increase, so it is advised that you should join it before 31st January. Okay, again, these are the different subscription plans on the platform. Optional subscription plans and GS subscription plans, all these are available at 10% discount if you apply the code AMITPS. Okay, AMITPS. Okay, now this class is on the amendment. Okay, the procedure for amendment. So, इस केस में ना सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि amendment के केस में दो बहुत important cases हैं. इसमें जस्टिस भगवती ने सबसे important बात मैं आपको शुरू में ही बता रहा हूँ. जस्टिस भगवती ने actually बोला था दो केसेस. पहला है केशवानंद भारती केस, और दूसरा है इंदिरा गांधी केस. इंदिरा गांधी वर्सेस राजनारायण, इंदिरा गांधी केस. ये आप जानते हैं कि 1973 का है, 1973 का केस है. ओके, और इंदिरा गांधी वर्सेस राजनारायण केस क्या है, 1975 का केस है. ओके, तो भगवती, जस्टिस भगवती सेड दैट आफ्टर द डिसीजन इन केस वन ऑफ द भारती केस एंड इंदिरा गांधी केस, ओके, ही सेड दैट देयर वाज नो डाउट एट ऑल दैट द अमेंडिंग पावर और द अमेंडेटरी पावर अमेंडेटरी पावर ऑफ पार्लियामेंट जो है वो लिमिटेड है. मतलब आपकी जस्टिस भगवती एक्चुअली कह रहे हैं कि इन दो केसेस के बाद, ये केशवानंद भारती केस 1973 और इंदिरा गांधी केस 1975 के बाद, ये पूरी तरह से क्लियर है कि जो पार्लियामेंट की अमेंडेटरी पावर है, अमेंड करने की पावर है, दैट इज लिमिटेड. ओके, और जस्टिस भगवती ये किस केस में कह रहे हैं, इट इज एक्चुअली द वर्डिक्ट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट दैट वाज गिवन बाय जस्टिस भगवती इन केस ऑफ मिनर्वा मिल्स केस. ओके, ये जस्टिस भगवती की जिस बात को मैं बता रहा हूँ कि ही सेड इट इन मिनर्वा मिल्स केस. ओके, मिनर्वा मिल्स केस 1980 का केस, तो उसमें उन्होंने बात की थी कि अमेंडेटरी पावर ऑफ पार्लियामेंट इज लिमिटेड. Okay, now this has been made clear. Justice Bhagwati is saying that this has been made clear by Keshavananda Bharti case 1973 and Indira Gandhi case 1975. Okay, and he further said that it was not competent to Parliament to alter the basic structure of the Constitution. Now you know that the doctrine of basic structure, ye kab aayi thi, Keshavananda Bharti case mein aayi thi. So Minerva Mill case mein Justice Bhagwati ye keh rahe hain, केशवानंद भारती केस और
Indira Gandhi versus Raj Narayan, okay, 1975 case. In those cases, say clear hai ki a mandatory power of parliament is limited and it is not competent to parliament to change the basic structure of the constitution. Okay, basic structure of the constitution. Acha. Dekhiye. See, understand that in order to adopt the constitution drafted in one era or any particular period of time to adopt the contemporary needs of the nation, it is actually required or there must be a certain process called amendment. मैंने आपको बताया है पहले भी अगर आपने पुराने lectures देखे हैं मेरे कि constitution क्या है. Constitution is actually the reflection of needs and aspirations of the people. Needs and aspirations of the people. Constitution ye reflection hai needs and aspirations. Okay. Or these needs and aspirations, what? They keep on changing. Unme change hota hai. So in order to ensure that constitution continuously reflects the changing needs and aspiration, it is required to provide for any amending procedure. Amending procedure ताकि constitution change होके change हुई needs और aspirations को reflect करे. Okay, getting it? And that is why it is being said that in order to adopt the constitution, drafted in one era, to the contemporary needs of the nation, okay, there have to be certain processes called amendment. ठीक है. और इस कॉन्टेक्स्ट में मैं आपको एक बात बताऊं कि प्रोफेसर केसी वेयर ही एक्चुअली कैटेगराइजेस द मेथड्स ऑफ अमेंडमेंट. ओके. और वो कौन सी कैटेगरी है? वो कहते हैं देयर आर टू कैटेगरीज, वन इज फॉर्मल एंड द अदर इज इनफॉर्मल. ये किस चीज की कैटेगरी है? इट इज द कैटेगरी ऑफ द मेथड ऑफ अमेंडमेंट. अच्छा, इनफॉर्मल अडॉप्शन के अंदर क्या होता है? इनफॉर्मल अडॉप्शन आप कह सकते हैं कि अंडर इनफॉर्मल अडॉप्शन अडॉप्टेशन और कन्वेंशंस और नॉन लीगल रूल्स ओके एंड कॉन्स्टिट्यूशनल यूसेजेस दीज आर स्लो प्रोसेस ऑफ चेंज. ओके, तो स्लो प्रोसेस ऑफ चेंज है. और जब ऐसा होता है तो कॉन्स्टिट्यूशन क्या करता है? कॉन्स्टिट्यूशन एक्चुअली रिटेन्स इट्स ओरिजिनल फॉर्म. मतलब कॉन्स्टिट्यूशन का फॉर्म और उसका टेक्स्ट जो है कॉन्स्टिट्यूशन रिटेन कर पाता है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन की वर्किंग में चेंजेस आ जाते हैं. ओके, तो ये इनफॉर्मल अडॉप्टेशन जो होते हैं, कन्वेंशंस और नॉन लीगल रूल्स, कॉन्स्टिट्यूशनल यूजेस, ये सारे स्लो प्रोसेस ऑफ चेंज. और ये जब होता है तो कॉन्स्टिट्यूशन का जो फॉर्म होता है ओके, और उसका जो टेक्स्ट होता है वो सेम ही रहता है.
लेकिन उसकी वर्किंग चेंज हो जाती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल जुडिशियल इंटरप्रिटेशन है, तो उनमें क्या होता है, इन जुडिशियल इंटरप्रिटेशन कोर्ट ब्रिंग चेंज बाय इंटरप्रिटेशन ऑफ स्पेसिफिक प्रोविजन इन केसेस विच कम बिफोर देम। ओके, लेकिन फॉर्मल मेथड्स में क्या होता है, फॉर्मल मेथड्स में, फॉर्मल मेथड्स में आप देखें तो फॉर्मल मेथड्स में क्या है, चेंज जो होता है, चेंज जो होता है वो लैंग्वेज को चेंज करके लाया जाता है। ओके, यू कैन से दैट चेंज इज ब्रॉट बाय चेंजिंग द लैंग्वेज लैंग्वेज स्पेसिफिकली थ्रू व्हाट, थ्रू अ प्रोसेस विच इज कॉल्ड अमेंडमेंट, विच इज कॉल्ड अमेंडमेंट। ठीक है, तो इस तरह से आपने देखा कि प्रोफेसर केसी वेयर ने दो तरीके से अमेंडमेंट के प्रोसीजर बताए, एक फॉर्मल एक इनफॉर्मल। ओके, अच्छा, इसी कॉन्टेक्स्ट में आपको रिकॉल कराऊं कि मैंने हालांकि अपने प्रीवियस डिस्कशन में चीज बताई है कि यही फॉर्मल चेंज जहां पास लैंग्वेज को चेंज करके एक प्रोसेस के तहत जो अमेंडमेंट कहलाता है उसमें अगर चेंज लाया जाता है, तो अगर ये चेंज, इफ दिस चेंज is easy to bring, okay? If it is easy to bring this kind of change, then constitution क्या कहलाएगा? Constitution flexible कहलाएगा, flexible कहलाएगा. And if it is very difficult to bring this kind of change that we are talking about in informal method, तो क्या होगा? तो फिर constitution क्या कहलाएगा? Rigid constitution कहलाएगा, okay? Rigid constitution कहलाएगा. जैसे फॉर एग्जाम्पल यूएस का कॉन्स्टिट्यूशन बहुत रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन है और इसको एपिटोम ऑफ फेडरेशन भी बोलते हैं, एपिटोम ऑफ फेडरेशन भी बोला जाता है। ओके, देखिए अगर इस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप डॉक्टर अंबेडकर की कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के डिबेट में देखें तो डॉक्टर अंबेडकर ने बहुत इंपॉर्टेंट बात कही है। Dr. Ambedkar, who was actually the chairman of drafting committee, he actually observed about the Indian constitution. He says that one can safely say that Indian Federation, according to Dr. Ambedkar, Indian Federation will not suffer. उसने उन्होंने एक्चुअली कहा था कि वन कैन सेफली से दैट इंडियन फेडरेशन विल नॉट सफर फ्रॉम द फॉल्ट्स ऑफ रिजिडिटी, फॉल्ट्स ऑफ फॉल्ट मतलब वीकनेस, फॉल्ट्स ऑफ रिजिडिटी और लीगलिज्म। ओके, रिजिडिटी और लीगलिज्म। ओके, उनका कहना था कि इट्स डिस्टिंग्विशिंग फीचर, उन्होंने बोला था कि द डिस्टिंग्विशिंग फीचर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इस क्या है, वो ये है उसका फ्लेक्सिबल फीचर फेडरेशन। ओके, मतलब फेडरेशन जहां भी होगा, फेडरल पॉलिटी जहां भी आप देखेंगे वर्ल्ड ओवर, देन यू विल फाइंड अ रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन। एंड दैट इज वाई अगर आप लक्ष्मीकांत जैसे टेक्स्ट बुक को भी पढ़े तो वहां पास आपने देखा होगा कि जो कंडीशन दी हुई है फेडरेशन की, उसमें रिजिडिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन भी आता है, रिजिडिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन भी आता है। तो एक्चुअली फेडरेशन जब भी होगा वो एक्चुअली एक रिजिडिटी के साथ ही होता है अराउंड द ग्लोब। एक्चुअली मैंने आपको ये बात जो अभी आप रिपीट कर रहे हैं इसी से मिलती जुलती बात मैंने अपने दूसरे लेक्चर में बताई हुई है, जब मैं फेडरेशन डिस्कस कर रहा था वहां मैंने बताया था कि अगर इंडिया को यूनियन ऑफ स्टेट क्यों बोलते हैं, फेडरेशन ऑफ स्टेट क्यों नहीं बोलते, इस बात को समझाते हुए डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था कि रिजिडिटी एंड लीगलिज्म दीज आर द टू फॉल्ट्स
of those constitutions which actually explicitly declare themselves to be federal constitution, ओके, फेडरल पॉलिटी. ये एक मतलब समझिए कि एक फॉल्ट है, और उससे बचने के लिए यहाँ पर डॉक्टर अम्बेडकर ने फेडरेशन वर्ड को अवॉइड किया था. और इसी कॉन्टेक्स्ट में वो फिर से इस बात को रिपीट कर रहे हैं कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का डिस्टिंग्विशिंग फीचर क्या है, उसका फ्लेक्सिबल फेडरेशन. ओके, ये हो सकता है आपके लिए बात नहीं हो, मतलब अम्बेडकर के अकॉर्डिंग इंडिया में, इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन का एक बहुत ही डिस्टिंग्विश्ड फीचर क्या है कि वो एक फ्लेक्सिबल फेडरेशन क्रिएट करता है, फ्लेक्सिबल फेडरेशन क्रिएट करता है. ओके, चलिए ठीक है. अच्छा, अगर आप ये बात करें कि कौन से प्रोविजंस जो हैं कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट की बात करते हैं, तो वो कौन से प्रोविजंस हैं? दोज प्रोविजंस आर कंटेन इन पार्ट 20. ओके, पार्ट 20 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. ओके, और आर्टिकल 368, अगर आप आर्टिकल की बात करें तो आर्टिकल 368 डील्स विद द अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. ठीक है, तो अगर आप आर्टिकल 368 की बात करें तो आर्टिकल 368 क्या कहता है? इट लेज डाउन द प्रोसीजर फॉर द अमेंडमेंट. ओके, प्रोसीजर फॉर द अमेंडमेंट. और अगर इसको समराइज वे में आप कहना चाहें तो एक्चुअली द प्रोसीजर फॉर अमेंडमेंट, प्रोसीजर जो है फॉर अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, वी टॉकिंग अबाउट इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हियर, इट कैन बी एक्चुअली बी कैटेगराइज्ड, ओके, अंडर थ्री थ्री कैटेगरीज, थ्री हेड्स. फर्स्ट क्या है? ऐसे प्रोविजन जो सिंपल मेजोरिटी से अमेंड हो जाते हैं. दूसरे प्रोविजंस, दूसरे काइंड ऑफ प्रोविजंस जो है वो है स्पेशल मेजोरिटी जरूरी होती है उनके लिए, स्पेशल मेजोरिटी. और तीसरे प्रोविजंस कौन है? स्पेशल मेजोरिटी विथ रेटिफिकेशन. ओके, इनका रेटिफिकेशन, रेटिफिकेशन ऑफ 50% ऑफ द स्टेट्स. ओके, चलिए पहले देखते हैं अमेंडमेंट बाय सिंपल मेजोरिटी. ओके, अमेंडमेंट बाय सिंपल मेजोरिटी. इसको देखते हैं. तो जैसे फॉर एग्जांपल, ये कौन सी मेजोरिटी है? वही मेजोरिटी है जो किसी ऑर्डिनरी लॉ को पास करने के लिए जरूरी होती है. ओके, तो कौन सी मेजोरिटी है? काइंड ऑफ मेजोरिटी इट इज एक्चुअली मेजोरिटी विच इज रिक्वायर्ड, और कैन से सच एज दैट रिक्वायर्ड फॉर पासिंग ऑर्डिनरी लेजिस्लेशन. ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल अमेंडमेंट जो है, ऐसा अमेंडमेंट जो आर्टिकल 4 में है, ओके, आर्टिकल 169 क्लॉज 3 में है, आर्टिकल 239 क्लॉज ए, 239 ए में है, ये वो है वो इस पर्टिकुलर कैटेगरी में आते हैं. जैसे आर्टिकल 4 किससे रिलेटेड है? आर्टिकल 4 रिलेटेड है क्रिएशन ऑफ न्यू स्टेट और रिकॉन्स्टिट्यूशन ऑफ एग्जिस्टिंग स्टेट्स. ठीक है, आर्टिकल 69 क्लॉज 3 किससे रिलेटेड है? इट इज द क्रिएशन और एवोल्यूशन ऑफ अपर चैम्बर इन द स्टेट, दैट इज लेजिस्लेटिव काउंसिल. ठीक है, और आर्टिकल 239 ए किससे रिलेटेड है? इट इज रिलेटेड टू कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ सेंट्रली एडमिनिस्टर्ड स्टेट एरियाज, सेंट्रली एडमिनिस्टर्ड एरियाज. ठीक है, और ऐसे प्रोविजंस जो सिंपल मेजोरिटी से अमेंड हो जाते हैं
वो क्या है, दे हैव बीन स्पेसिफिकली एक्सक्लूडेड फ्रॉम द परव्यू और द प्रोसीजर विच हैज गिवन अंडर आर्टिकल 368. तो वो एक्चुअली काउंट भी नहीं होते आर्टिकल 368 के अंदर. ओके, दे हैव बीन एक्सक्लूडेड फ्रॉम द परव्यू और प्रोसीजर विच हैज बीन प्रिस्क्राइब्ड अंडर आर्टिकल 368. गेटिंग इट? अच्छा, अमेंडमेंट को अगर इस तरह के अमेंडमेंट की अगर बात करें तो, या फिर किसी भी तरह के अमेंडमेंट की बात करें तो, एन अमेंडमेंट जो भी होगा, जिस तरह का भी होगा जो कॉन्स्टिट्यूशन में हो रहा है, दैट कैन बी इनिशिएटेड ओनली बाय द इंट्रोडक्शन ऑफ अ बिल. बिल जरूरी होगा उस अमेंडमेंट के लिए. ओके, किस हाउस में ये इंट्रोड्यूस किया जा सकता है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल? दोनों हाउस में, किसी हाउस में, मतलब लोकसभा में भी इंट्रोड्यूस किया सकता है और राज्यसभा में भी इंट्रोड्यूस किया जा सकता है. ओके, गेटिंग इट? देखिए, एक चीज यहां पर ध्यान रखिए कि आपको ध्यान रखना चाहिए कि जो प्रोसेस ऑफ अमेंडिंग कॉन्स्टिट्यूशन है, ये क्या है, इसमें एक चीज ध्यान रखिएगा कि प्रोसेस ऑफ अमेंडमेंट ऑफ जो कॉन्स्टिट्यूशन है, ये क्या है, ये एक लेजिस्लेटिव प्रोसेस है. क्या है? एक लेजिस्लेटिव प्रोसेस, लेजिस्लेटिव प्रोसेस है. ओके, और इसके लिए अमेंडमेंट बिल लाना हो, अमेंडमेंट बिल की जरूरत होती है. ओके, और इट हैज टू बी जस्ट लाइक लेजिस्लेशन, एनी अदर लेजिस्लेशन, इट हैज टू बी पास्ड, ओके, बाय लेजिस्लेटिव मेजर्स, एंड दैट बिल कैन बी इंट्रोड्यूस्ड ईदर इन लोकसभा और राज्यसभा, किसी भी, ओके, ईदर इन लोकसभा और इन राज्यसभा. ठीक है, सो दिस इज अबाउट अमेंडमेंट बाय सिंपल मेजोरिटी, अमेंडमेंट बाय सिंपल मेजोरिटी. अच्छा, अब बात करते हैं अमेंडमेंट बाय स्पेशल मेजोरिटी. ओके, अमेंडमेंट बाय स्पेशल मेजोरिटी. ठीक है, तो दिस इज एक्चुअली द सेकेंड वे बाय विच एन अमेंडमेंट कैन बी डन. ओके, देखिए, ऑल कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स अदर देन दोज हु व्हिच हैव बीन रेफर्ड टू, और यू कैन से कम अंडर विद इन दिस कैटेगरी, आप कह सकते हैं कि सारे के सारे, कैन से दैट ऑल कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स वो सारे के सारे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स जो सिंपल मेजोरिटी से नहीं होते, वो इस कैटेगरी में आते हैं. ठीक है, वो इस कैटेगरी में आते हैं. बस इस, अब स्पेशल मेजोरिटी में जो तीसरी कैटेगरी होगी, वो ऐसे ऐसे अमेंडमेंट के ऐसे प्रोविजंस होंगे, अमेंडमेंट के लिए आए हुए ऐसे प्रोविजंस होंगे जो फेडरल इशू से रिलेटेड है, और इसीलिए उनके रेटिफिकेशन जो है स्टेट्स की जरूरत होती है. ठीक है, तो ये इस कॉन्टेक्स्ट में आपको याद रखिएगा कि जब भी स्पेशल मेजोरिटी से अमेंडमेंट होता है तो इट इज बाय 2/3 मेजोरिटी. ओके, समझ रहे हो? तो व्हेन अ बिल इज पास्ड इन ईच हाउस ऑफ द each house by a majority of the total membership of that house and a majority of not less than 2/3 of the members of that house present and voting, then it is presented to the president. Okay, ab president ka agar assent mil jata hai to wahan pas constitution usi time amend ho jata hai. Okay, acha, fir teesri category aati hai, kaun si category? Amendment by
Special majority. With ratification by the states. Yeah, this is the third category. So is particular category mein kya hota hai? Special majority ke alawa, jo dusri category thi, special majority ke alawa, amendment is also required to be ratified by the legislature of not less than one half of the states. Aur kaise wo states resolution pass karenge us particular amendment se related. Theek hai? Aur us matlab ki isse pehle ki bill jo hai jo us tarah ke amendment lana chah raha hai usko agar president ke assent ke liye bheja jaye usse pehle ye ratify hone zaruri hai states ke dwara. Okay, तो मतलब कह सकते हो कि इफ इन एडिशन टू स्पेशल मेजोरिटी रेटिफिकेशन बाय स्टेट इज रिक्वायर्ड देन दिस इज एक्चुअली द कैटेगरी ऑफ स्पेशल मेजोरिटी विथ रेटिफिकेशन. ठीक है. अच्छा, अगर एग्जांपल्स देखें कि कौन कौन से नॉट एग्जांपल्स एक्चुअली ऑल द प्रोविजंस व्हिच एक्चुअली आर अमेंडेड बाय दिस मेथड, जिसमें जैसे फॉर एग्जाम्पल आर्टिकल 54 है. आर्टिकल 54 ये किससे रिलेटेड है? ये प्रेसिडेंट के इलेक्शन से. आप पढ़ चुके हो अगर आपने पुराने डिस्कशन देखे हैं, इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट से रिलेटेड है. फिर आर्टिकल 55 है, इसको भी रेटिफिकेशन की जरूरत होती है. ये क्या है? ये मैनर ऑफ इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट. ओके, आर्टिकल 73, आर्टिकल 73 क्या है? दिस इज द एक्सटेंट ऑफ एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ यूनियन. ओके, एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ यूनियन सारा कुछ ये कवर हो चुका है पिछले सीरीज में. तो मैंने मैराथन की जो सीरीज ली है B2M चैनल. ओके, फिर आर्टिकल 162, इट इज रिलेटेड टू व्हाट? एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ स्टेट. ओके, एग्जीक्यूटिव पावर ऑफ स्टेट. फिर आर्टिकल 241, आर्टिकल 241, ओके, विच इज रिलेटेड टू व्हाट? हाई कोर्ट्स, हाई कोर्ट फॉर यूनियन टेरिटरीज. ओके, हाई कोर्ट फॉर यूनियन टेरिटरीज, ये भी आप जानते हैं कि दिस विल ऑल्सो रिक्वायर द रेटिफिकेशन ऑफ द स्टेट. ठीक है, तो यू कैन सी दैट ऑल दीज एक्चुअली आर रिलेटेड इन सम वे और इन वन वे और द अदर टू द फेडरल इशू. फिर और भी जैसे एग्जाम्पल है, फॉर एग्जाम्पल चैप्टर फोर ऑफ पार्ट फाइव. ओके, ये भी रेटिफिकेशन चाहिए होगा इसके लिए. ये किससे रिलेटेड है? ये यूनियन जुडिशरी से रिलेटेड है. ओके, आप जैसे फॉर एग्जांपल फिर है चैप्टर फाइव ऑफ पार्ट सिक्स, इसको भी रेटिफिकेशन की जरूरत होगी. ये किससे रिलेटेड है? हाई कोर्ट्स ऑफ द स्टेट्स, है ना, हाई कोर्ट्स इन द स्टेट्स कहना ज्यादा सही रहेगा, हाई कोर्ट्स इन द स्टेट्स. फिर चैप्टर वन, ओके, वन ऑफ पार्ट नाइन. ओके, ये किस रिलेटेड है? लेजिस्लेटिव रिलेशंस. ओके, लेजिस्लेटिव रिलेशंस रिलेटेड है. फिर कोई भी आइटम जो है, नॉट कोई भी आइटम, कोई भी लिस्ट, सेवंथ शेड्यूल की लिस्ट, any of the list, any of the three list, उनमें अगर कोई changes है तो. फिर और भी जैसे फॉर एग्जाम्पल रिप्रेजेंटेशन ऑफ स्टेट्स इन पार्लियामेंट, ठीक है. और लास्टली क्या है, आर्टिकल 368 itself, अगर उसको भी चेंज करना हो तो वहां पे क्या होगा? रेटिफिकेशन की जरूरत होगी, रेटिफिकेशन की जरूरत होगी. ठीक है, तो इस तरह से आप देखें कि ये जो तीन तरह की कैटेगरीज हैं कि अमेंडमेंट बाय सिंपल मेजोरिटी, देन अमेंडमेंट बाय स्पेशल मेजोरिटी, एंड देन लास्टली थर्ड कैटेगरी अमेंडमेंट बाय
स्पेशल मेजोरिटी विथ रेटिफिकेशन। तो ये जो स्कीम दी हुई है कॉन्स्टिट्यूशन की, जो अमेंडिंग प्रोसेस है, ये एक्चुअली एक डिस्टिंक्टिव फीचर है अगेन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, जो मतलब अगर आप कंपेयर करें दुनिया के लीडिंग कॉन्स्टिट्यूशन जो है दूसरों से, ये अपने आप में भी एक डिस्टिंग्विशिंग फीचर है। ओके, जैसे फॉर एग्जांपल विदुत चक्रवर्ती, प्रोफेसर विदुत चक्रवर्ती ने बोला है कि इट इज वन ऑफ द मोस्ट एबली कंसीव्ड फीचर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। अमेंडिंग पावर के बारे में बोला है, अमेंडिंग प्रोसीजर के बारे में, कि वन ऑफ द मोस्ट एबली कंसीव्ड फीचर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन दैट इज अमेंडमेंट प्रोसीजर। ओके, अच्छा क्या कहा जाए कि अमेंडिंग प्रोसीजर इंडिया का इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जो अमेंडमेंट का प्रोसीजर है, ये रिजिड है कि फ्लेक्सिबल है, इसके बारे में क्या कहा जा सकता है? यू कैन से दैट द प्रोसीजर दैट हैज बीन गिवन फॉर द अमेंडमेंट, इट मस्ट बी क्लासिफाइड एज रिजिड। ओके, इन सो फॉर एज इट रिक्वायर्स अ स्पेशल मेजोरिटी, और कुछ केसेस में क्या है, अ स्पेशल प्रोसीजर फॉर अमेंडमेंट कंपेयर्ड विद द प्रोसीजर प्रिस्क्राइब बाय द ऑर्डिनरी लेजिस्लेशन। ओके, तो ऑर्डिनरी लेजिस्लेशन का जो प्रोसीजर है उससे अगर आप कंपेयर करो, तो जहां पास स्पेशल मेजोरिटी चाहिए होती है, उस कॉन्टेक्स्ट में आप कॉन्स्टिट्यूशन के रिजिड ही को लेंगे। ओके, लेकिन आपका जो अमेंडमेंट का प्रोसीजर है, दैट इज नॉट एज कॉम्प्लिकेटेड और डिफिकल्ट एज इज द केस विद एनी फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन, तो फॉर एग्जाम्पल US, ओके, और दूसरे फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन जो है, उतना कॉम्प्लिकेटेड उतना डिफिकल्ट नहीं है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट का प्रोसीजर। और क्योंकि ये इतना कॉम्प्लिकेटेड और डिफिकल्ट नहीं है USA के कॉन्स्टिट्यूशन की तरह, अमेंडमेंट की मैं बात कर रहा हूँ, या दूसरे फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन की तरह, तो इस वजह से उसे क्या बोला जाता है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को फ्लेक्सिबल कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है। समझे आप, मतलब कि अगर आप स्पेशल मेजोरिटी जो जरूरी है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने के लिए, उन प्रोविजंस को अमेंड करने के लिए जो स्पेशल मेजोरिटी रिक्वायर करते हैं, ओके, तो अगर उस प्रोसीजर को ऑर्डिनरी लेजिस्लेशन के प्रोसीजर से कंपेयर करेंगे, तो आप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट प्रोसीजर को रिजिड पाएंगे। लेकिन आप USA और दूसरे फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन को कंसिडर करेंगे, तो आप देखेंगे कि अमेंडमेंट का जो प्रोसीजर है वो उतना डिफिकल्ट और कॉम्प्लिकेटेड नहीं है जितना कि USA और दूसरे फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन में। तो उस वजह से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को क्या बोला जाता है, फ्लेक्सिबल बोला जाता है, या आप ऐसा कहें कि फ्लेक्सिबल भी बोला जाता है। ठीक है, अच्छा इसके बाद आप देखें कि देयर आर सर्टेन डिस्टिंक्टिव फीचर्स ऑफ अवर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से रिलेटेड, तो उसको मैं आपको बताता हूँ। ओके, आप ये हेडिंग है डिस्टिंक्टिव फीचर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ओके विथ रिलेशन टू अमेंडमेंट। ठीक है, इसमें बहुत सारे प्रोविजन है, फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट अगर आप देखें तो आप कह सकते हैं कि सब्जेक्ट टू स्पेशल प्रोविजन और स्पेशल प्रोसीजर दैट हैज बीन लेड आउट बाय आर्टिकल 368। ठीक है, आर्टिकल 368 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, इट वेस्ट पावर अपॉन ऑर्डिनरी लेजिस्लेचर, ऑर्डिनरी लेजिस्लेचर ऑफ द पार्लियामेंट। ओके, जो मतलब क्या, आर्टिकल 368 इज वेस्टिंग पावर अपॉन ऑर्डिनरी लेजिस्लेचर दैट इज अ पार्लियामेंट। ओके, और अमेंडमेंट के लिए कोई सेपरेट बॉडी नहीं है, जैसे फॉर एग्जांपल कई सारी कंट्रीज में, बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूशन में एक्चुअली कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन एग्जिस्ट करता है, कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन एग्जिस्ट करता है, और वो कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन है जो अमेंडमेंट कराता है कॉन्स्टिट्यूशन में। लेकिन आपके केस में क्या है, आर्टिकल 368 ने ऑर्डिनरी लेजिस्लेचर को, जो कि पार्लियामेंट है, मतलब पार्लियामेंट को ही अमेंडमेंट का पावर दे दिया है। ओके,
बहुत सारे केसेस में, बहुत सारे केसेस में कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन की जरूरत होती है, पार्लियामेंट नहीं अमेंड करती, कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन की जरूरत होती है। ओके, फिर अगर नेक्स्ट फीचर आप देखें तो स्टेट लेजिस्लेचर्स जो है आपके कॉन्स्टिट्यूशन, ये नेक्स्ट फीचर है कि स्टेट लेजिस्लेचर्स क्या है, वो जो है दे कैन नॉट इनिशिएट, ओके, कैन नॉट इनिशिएट एनी बिल और प्रपोजल और अमेंडमेंट। ठीक है, तो द ओनली वे दैट यू हैव इन इंडिया फॉर अमेंड फॉर फॉर इंट्रोड्यूसिंग और इनिशिएटिंग अ प्रपोजल फॉर अमेंडमेंट इज टू इंट्रोड्यूस अ बिल इन ईदर हाउस ऑफ द यूनियन पार्लियामेंट, दैट इज लोकसभा और राज्यसभा। ठीक है, स्टेट लेजिस्लेचर जो है इनके पास ये अधिकार नहीं है कि वो इनिशिएट करें या इवन प्रपोज भी कर पाए, तो ऐसा कोई बिल ये इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते जो कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने के लिए जो कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने को एम कर रहा हो। ठीक है, अच्छा एक डिस्टिंग फीचर और भी है, जैसे फॉर एग्जाम्पल आप बात करें आर्टिकल 368 की, तो उससे उसके मतलब सब्जेक्ट टू द प्रोविजंस दैट हैव बीन गिवन बाय आर्टिकल 368, जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल्स हैं दे आर टू बी पास बाय पार्लियामेंट, पार्लियामेंट इन द सेम मैनर एज ऑर्डिनरी लेजिस्लेटिव बिल्स। ओके, ऑर्डिनरी लेजिस्लेटिव बिल्स की तरह ही उन्हें पास किया जाना है, और वो क्या है किसी भी हाउस में जैसा कि मैंने बताया इनिशिएट किए जा सकते हैं। ओके, मतलब दे मे बी इनिशिएटेड इन ईदर हाउस एंड मे बी अमेंडेड लाइक अदर बिल्स। ओके, अब सब्जेक्ट टू वॉट एवर मेजोरिटी दैट हैज बीन सजेस्टेड बाय आर्टिकल 368 दैट विल ऑलवेज बी देयर। ओके, दैट विल ऑलवेज बी देयर। अच्छा, लेकिन उस केसेस में जहां पास स्पेशल मेजोरिटी प्रिस्क्राइब की गई है, उस केसेस में दे मस्ट बी पास्ड बाय व्हाट, बाय बोथ द हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट एंड देन दे मस्ट ऑल्सो बी मस्ट ऑल्सो गेट अप्रूवल और यू कैन से असेंट बाय द प्रेसिडेंट, अगेन लाइक एनी अदर बिल। ठीक है, तो मतलब यहां पास मैं जो पॉइंट आउट कर रहा हूं वो ये है कि आपके केस में कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने के लिए किसी रेफरेंडम या प्लेबिसाइड या रेफरेंस की जरूरत, एक कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन की और रेफरेंस की कोई जरूरत नहीं होती। ओके, तो आपके केस में रेफरेंडम प्लेबिसाइड और या कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन को रेफरेंस दिया जाना ये सब यहाँ पास जरूरत नहीं है। तो अमेंडमेंट भी उसी प्रोसीजर से एक्चुअली होता है जिस तरह से कोई लेजिस्लेशन होता है, तो कोई ऑर्डिनरी लेजिस्लेशन उस तरह से अमेंडमेंट भी होता है। अमेंडमेंट डेफिनेटली आर्टिकल 368 में जो प्रोविजंस हैं उसी के तहत होगा, लेकिन आर्टिकल 368 के प्रोविजंस भी उसी तरह हैं जैसे बिल्स को पास करने के लिए कि वो दोनों हाउसेस, अगर स्पेशल मेजोरिटी है दोनों हाउसेस के द्वारा पास किया जाने चाहिए, फिर वो तभी एक्ट माना जाएगा और तभी अमेंडमेंट हुआ है ये कहा जा सकता है जब वो प्रेसिडेंट का एसेंट उसे मिल जाए। और यही केस आपने इसमें देखा है, बिल्स में भी देखा है। ओके, कहने का मतलब ये है कि देर इज नो प्रोविजन फॉर एनी सेपरेट प्लेबिसाइट और रेफरेंडम और एनी काइंड ऑफ रेफरेंस टू द कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन। ओके, तो अच्छा अगर और डिस्टिंग्विश फीचर आप देखें तो आप कह सकते हैं कि प्रीवियस सैंक्शन जो है प्रेसिडेंट का दैट इज नॉट रिक्वायर्ड फॉर इंट्रोड्यूसिंग एनी बिल इन पार्लियामेंट, बिल विच एक्चुअली इज एमिंग फॉर एनी अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ओके, मतलब यहाँ प्रीवियस सैंक्शन या प्रीवियस या प्रायर सैंक्शन ऑफ प्रेसिडेंट इज नॉट रिक्वायर्ड, ये किस केस में रिक्वायर्ड होता है, मनी बिल के केस में, है ना। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के केस में, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल जो होंगे उनके केस में प्रेसिडेंट का एसेंट रिक्वायर्ड नहीं होता है। ठीक है, आगे और क्या स्पेशल डिस्टिंग्विश फीचर्स है, फॉर एग्जाम्पल
If you consider the requirement relating to the ratification by the state legislature, that is very liberal. Okay, just for example, US Constitution से आप compare करें, तो जैसे आपके यहाँ पास मैं आपको थर्ड कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, जहाँ पास स्पेशल मेजोरिटी विथ रेटिफिकेशन की जरूरत होती है. ये रेटिफिकेशन क्या है? नॉट लेस देन हाफ ऑफ द स्टेट्स. अगर आप यूएस कॉन्स्टिट्यूशन में देखें तो यूएस कॉन्स्टिट्यूशन में यही प्रोविजन बहुत टफ हो जाता है, क्योंकि यूएस में क्या है, इट एक्चुअली रिक्वायर्स रेटिफिकेशन ऑफ नॉट लेस देन 3/4 ऑफ द स्टेट्स. और अपने कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, रेटिफिकेशन नॉट लेस देन हाफ ऑफ द स्टेट्स. तो यूएस में नॉट लेस देन 3/4 ऑफ द स्टेट्स यही पर्टिकुलर डिमांड, जो आपके नॉट लेस देन हाफ 50% रखी गई है, यहां पर 75% है. ओके, तो आप कहेंगे कि उस अगर आप कंपेरेटिव टर्म्स में देखें, ये बहुत लिबरल प्रोविजन हो गया रेटिफिकेशन का भी, और ये बहुत टफ हो गया यूएसए में. ओके, चलिए अगर नेक्स्ट प्रोविजन की बात करूं यही स्पेशल प्रोविजन में, तो वो जैसा कि मैंने शुरुआत में बताया कि जस्टिस भगवती ने मिनर्वा मिल्स केस में कहा था कि केस वन ऑफ द भारती केस 1973 और इंदिरा गांधी वर्सेस राज नारायण केस 1975 के बाद ये बहुत अच्छे से क्लियर हो गया है कि अमेंडेटरी पावर ऑफ पार्लियामेंट जो है वो लिमिटेड है, और पार्लियामेंट कैन नॉट अल्टर और अमेंड द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. समझिए कि मतलब यहाँ बेसिक स्ट्रक्चर और फ्रेमवर्क ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन दैट इज वॉट दैट इज बियॉन्ड द स्कोप ऑफ अमेंडमेंट, दैट इज बियॉन्ड द स्कोप ऑफ अमेंडमेंट. तो वो भी अपने आप में क्या है, एक डिस्टिंग्विशिंग फीचर ही है, डिस्टिंग्विश्ड फीचर ही है. ओके, समझे आप? तो दीज आर ऑल द स्पेशल फीचर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन विथ रिगार्ड टू द अमेंडमेंट. अच्छा, अब बात आती है अमेंडमेंट विज अवे फंडामेंटल राइट्स की. ठीक है, यहां पास आप बहुत चीजें सीखने को मिलेंगी आपको. तो फंडामेंटल राइट्स क्या है, मतलब फंडामेंटल राइट्स विच आर गिवन इन पार्ट थ्री ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. ओके, पार्ट थ्री ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, दे कन्फर व्हाट, दे कन्फर राइट्स. और वो राइट्स कैसे हैं, दीज राइट्स आर बेसिक. ओके, दे आर नेचुरल राइट्स ऑल्सो, एंड दे आर इनएलियनेबल, छीने नहीं जा सकते. और आर्टिकल 368 की अगर बात करें तो ये क्या करता है, ये इट एक्चुअली प्रोवाइड्स फॉर द प्रोसीजर टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन. तो बहुत फंडामेंटल क्वेश्चन यहां पास एक्चुअली पैदा होता है. पार्ट थ्री ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन विच डील्स विद द राइट्स विच आर बेसिक, नेचुरल एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली इनएलियनेबल. आर्टिकल 368 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन विच प्रोवाइड्स फॉर द प्रोसीजर फॉर अमेंडिंग द कॉन्स्टिट्यूशन, अमेंडिंग द कॉन्स्टिट्यूशन. तो एक बड़ा बेसिक क्वेश्चन उठता है कि कैन फंडामेंटल राइट्स एफआरएस बी अमेंडेड. ओके, कैन एफआरएस बी अमेंडेड. तो ये क्वेश्चन सबसे पहले, बहुत पहले, मतलब वे बैक इन 1951 इट एक्चुअली केम बिफोर द सुप्रीम कोर्ट. और वो केस क्या है, वो केस है शंकरी प्रसाद वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया. ओके, तो ये हमारा पहला केस बनता है इस डिबेट में, दैट इज शंकरी प्रसाद. ये क्वेश्चन की फंडामेंटल राइट आप कॉन्टेक्स्ट समझे ना इस चीज से, कि पार्ट थ्री क्या है, राइट्स की बात करता है, दोज राइट्स आर बेसिक, नेचुरल एंड इनएलिनेबल. और आर्टिकल 368 उसी कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की बात कर रहा है. तो डेफिनेटली एक क्वेश्चन उठता है, कैन फंडामेंटल राइट्स बी अमेंडेड.
और ये क्वेश्चन सबसे पहले मतलब 1951 में सुप्रीम कोर्ट के सामने आया, कौन से केस में? शंकरी प्रसाद वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया के केस में। ओके, शंकरी प्रसाद वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया के केस में। और इसमें केस में एक्चुअली था क्या कि वैलिडिटी ऑफ द फर्स्ट अमेंडमेंट, ओके, दैट वाज अंडर क्वेश्चन हियर। और ये क्या किया था फर्स्ट अमेंडमेंट, इट एक्चुअली इंसर्टेड आर्टिकल 31A, आर्टिकल 31A इन द कॉन्स्टिट्यूशन एंड आर्टिकल 31B, आर्टिकल 31B इन द कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब और भी चेंजेस किए थे वो। ये फर्स्ट अमेंडमेंट ने कई सारे चेंजेस किए थे, उनमें से एक चेंज ये था कि इन्होंने आर्टिकल 31 और 31B एक्चुअली इंसर्ट किया था कॉन्स्टिट्यूशन, और ये चैलेंज किया गया था। और इसमें एक्चुअली पार्ट 3 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में वेरियस चेंजेस इंट्रोड्यूस हुए थे बिकॉज ऑफ द इंट्रोडक्शन विच बिकॉज ऑफ दिस इंसर्शन। ओके, तो शंकरी प्रसाद वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, मतलब सुप्रीम कोर्ट का कहना यहां पास ये था कि पावर टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन, पावर टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन इज इंक्लूडिंग फंडामेंटल राइट्स, इंक्लूडिंग फंडामेंटल राइट्स, ओके, इंक्लूडिंग फंडामेंटल राइट्स। ये क्या है, इट इज एक्चुअली कंटेन्ड कंटेन्ड इन आर्टिकल 368, आर्टिकल 668 एंड ऑल्सो सेड दैट इट इज ऑल्सो कंटेन्ड इन इन व्हाट, इन द वर्ड लॉ, इन द वर्ड लॉ, कौन से आर्टिकल में, इन आर्टिकल 13 क्लॉज 2, ओके, ये क्या है, इट डज नॉट इंक्लूड, डज नॉट इंक्लूड व्हाट, अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ओके, व्हिच वाज मेड इन 1ఎక్సర్సైజ్ ఆఫ్ ద కాన్స్టిట్యూయెంట్ అండ్ నాట్ లెజిస్లేటివ్ పవర్. ओके, समझ रहे हो, यहां पास क्या हुआ कि शंकरी प्रसाद वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया केस में ये कहा गया कि द पावर टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन इंक्लूडिंग द फंडामेंटल राइट्स इज कंटेन्ड इन आर्टिकल 368, ठीक है, समझ रहे हैं। अच्छा, इसके बाद आता है सज्जन सिंह केस। तो सेकंड इंपॉर्टेंट केस जो यहाँ पास ये है वो है सज्जन सिंह केस। ओके, मतलब इट वाज अ केस सज्जन सिंह वर्सेस स्टेट ऑफ राजस्थान। तो ये कब का केस है सज्जन सिंह केस? सज्जन सिंह केस है 1966 का, 1965 का, एक्चुअली 1965।
इधर क्या कहा था, यहां भी मतलब अगेन वंस अगेन द सेम इशू केम बिफोर द कोर्ट. ओके, इन द इंस्टेंट केसेस हुआ क्या था एक्चुअली कि द 17th अमेंडमेंट, 17th अमेंडमेंट जो था शंकरी प्रसाद में, कौन सा फर्स्ट अमेंडमेंट एक्चुअली वॉज क्वेश्चन. यहाँ 17th अमेंडमेंट जो था विच एक्चुअली मॉडिफाइड द डेफिनेशन ऑफ द वर्ड स्टेट. ओके, डेफिनेशन ऑफ द वर्ड स्टेट गिवन इन आर्टिकल 31A, उसको जो है मॉडिफाई किया था. और इट एक्चुअली ऑल्सो अमेंडेड 9th शेड्यूल, 9th शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. मतलब सर्टेन स्टेट इनएक्शन जो है उनको इंक्लूड कर रहा था. ठीक है, ये चैलेंज किया गया था. तो इस केस में, सज्जन सिंह केस में, 1965 केस में जो मेजोरिटी डिसीजन था, दैट वाज अगेन मेजोरिटी. एक्चुअली क्या है, उसने क्या फेवर किया, मेजोरिटी फेवर्ड द सेम सुप्रीम कोर्ट वर्डिक्ट विच वाज देयर इन शंकरी प्रसाद केस. ओके, शंकरी प्रसाद केस, व्हाइल माइनॉरिटी ने डाउट एक्सप्रेस किया था. ओके, माइनॉरिटी जजमेंट जो था सज्जन सिंह केस में, इट एक्चुअली एक्सप्रेस द डाउट. तो मतलब आप कह सकते हैं कि एक शुरुआत हो गई यहाँ पास. हालांकि शंकरी प्रसाद में जो डिसाइड हुआ कि द पावर टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन इंक्लूडिंग द फंडामेंटल राइट इज कंटेन इन आर्टिकल 368 एंड दैट इज वाई दैट कैन बी डन. मतलब फंडामेंटल राइट अमेंड किए जा सकते हैं. तो वो शंकरी प्रसाद वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया में बड़े आराम, बड़े साफ साफ शब्दों में कह दिया गया था सुप्रीम कोर्ट की तरफ से. लेकिन यहाँ पास सज्जन सिंह केस में मेजोरिटी जजमेंट ने तो फेवर किया कि हाँ भाई फंडामेंटल राइट भी अमेंड किया जा सकता है, लेकिन माइनॉरिटी जजमेंट में डाउट एक्सप्रेस किया. ओके, डाउट एक्सप्रेस किया. ओके, गेटिंग इट. मतलब डाउट किसके रिस्पेक्ट में, डाउट जजमेंट के करेक्टनेस के रिस्पेक्ट में. कौन सा जजमेंट, वो जजमेंट जो शंकरी प्रसाद वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया में दिया गया था कि फंडामेंटल राइट्स अमेंड किए जा सकते हैं, जिसको मेजोरिटी जजमेंट सज्जन सिंह केस में रिटरेट किया जा रहा है. ठीक है, और शंकरी प्रसाद केस 1951 और सज्जन सिंह वर्सेज स्टेट ऑफ राजस्थान का केस 1965 के बाद फिर से एक बहुत इंपॉर्टेंट केस आया. मतलब बहुत हिस्टोरिक और कंट्रोवर्शियल रूलिंग रही है, वो कौन सा है, गोलकनाथ केस. ओके, गोलकनाथ केस. गोलकनाथ गोलकनाथ वर्सेस स्टेट ऑफ पंजाब, गोलकनाथ वर्सेस स्टेट ऑफ पंजाब कब का केस है, 1967 का केस है, 1967. ओके, और यहां पास एक्चुअली इशू क्या था, वही 17th अमेंडमेंट जो सज्जन सिंह केस में था, वही 17th अमेंडमेंट जो है क्वेश्चन किया जा रहा था, चैलेंज किया गया था. ठीक है, तो मतलब जो कंटेंशंस जो रेज किए गए थे सज्जन सिंह केस में दोनों पार्टीज के द्वारा, वही गोलकनाथ केस में एक्चुअली रिटरेट किए गए थे, वही गोलकनाथ केस में रिटरेट किए गए थे. और आप कह सकते हैं कि वो जो माइनॉरिटी का जो डाउट था जो एक्सप्रेस किया गया था सज्जन सिंह केस में, ओके, तो जो मैटर है वो रेफर किया गया था 11 जज बेंच. ओके, तो गोलकनाथ केस में क्या था, 11 जज बेंच को वो मैटर रेफर किया गया था. और ये देखिए कि यहाँ पास इंपॉर्टेंट क्या है, यहाँ पास जो मेजोरिटी जजमेंट किया, मतलब 6 जजेस ने जो एग्री किया, 11 जज बेंच थी, ये 11 जज बेंच थी, तो उसमें मेजोरिटी जजमेंट मतलब 6 जजेस जो फेवर कर रहे हैं वो क्या कह रहे हैं कि लॉ अमेंडिंग कॉन्स्टिट्यूशन इज अ लॉ. ठीक है, अंडर आर्टिकल
13 क्लॉज 2, ठीक है। आर्टिकल 13 क्लॉज 2 फंडामेंटल राइट्स में आप पढ़ चुके हैं, ये क्या कहता है कि हर वो लॉ जो फंडामेंटल राइट्स को वायलेट करेगा वो अल्ट्रा वायरस है ना। तो संगरी प्रसाद केस में क्या कहा गया था कि ये जो लॉ है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट लॉ है वो आर्टिकल 13 क्लॉज 2 के अंदर जो लॉ का एक्सप्रेशन है वो उसके अंदर नहीं काउंट किया जाएगा। क्यों? क्योंकि संगीर प्रसाद केस में दो पावर की बात की, एक कॉन्स्टिट्यूएंट पावर और एक लेजिस्लेटिव पावर। तो जब कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया जाता है तो संगीर प्रसाद केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि दैट इज अ कॉन्स्टिट्यूएंट पावर एंड द प्रोडक्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट पावर इज नॉट अ लॉ, बिकॉज लॉ अकॉर्डिंग टू सुप्रीम कोर्ट इन शंकरी प्रसाद केस इज द प्रोडक्ट ऑफ लेजिस्लेटिव पावर, इज एन आउटकम ऑफ द एग्जीक्यूशन ऑफ लेजिस्लेटिव पावर एंड नॉट द कॉन्स्टिट्यूएंट पावर। लेकिन यहां पास गोलकनाथ केस में क्या कहा जा रहा है, मेजोरिटी जजमेंट, छह जजेस क्या कह रहे हैं, ये 11 जजमेंट्स थी जिनमें मेजोरिटी 6 जज क्या कह रहे हैं कि लॉ भले ही वो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा हो, amending the constitution is actually a law in under article 13 clause 2, okay, article 13 clause 2, and if it abridges or restricts any fundamental right which has been guaranteed by Part 3 of the Constitution, it is to that extent void, ठीक है, it is to that extent void. तो मतलब क्या हुआ कि Constitution amendment करने के बाद भी, Constitution amendment के द्वारा भी जो प्रोडक्ट निकल के आएगा वो एक लॉ ही कहलाएगा, और क्योंकि आर्टिकल 13 क्लॉज 2 के अंदर जो लॉ वर्ड है उसमें वो मतलब शामिल है वो लॉ, इस वजह से वो प्रोसेस के तहत भी, उस प्रोसेस के द्वारा भी ऐसा कोई लॉ क्रिएट नहीं किया सकता जो फंडामेंटल राइट को एब्रिज करे या रिस्ट्रिक्ट करे, और अगर ऐसा करता है तो जिस हद तक करता है वो उस हद तक वो पर्टिकुलर लॉ क्या है, वॉइड है, ओके, उस हद तक वो पर्टिकुलर लॉ वॉइड है। ये मेजोरिटी जजमेंट 6 जज इस फेवर में है, ओके। तो आप कह सकते हैं मतलब कि जो मेजोरिटी जजमेंट है आप पास, उसने क्या ओपाइन किया, उसने ओपाइन किया जो उसका रिजल्ट ये है, आप कंक्लूड कर सकते हैं कि गोलकनाथ केस में जो बात निकल के आ रही है वो ये है कि पार्लियामेंट हैज नो पावर टू अमेंड पार्ट 3 so as to impose any kind of restrictions on fundamental right guaranteed therein, okay. So matlab you can say that the majority in Golaknath case opined that Parliament has no power to amend Part 3 so as to impose what? Any restriction. Restrictions on fundamental rights guaranteed. Okay, therein. Okay. ठीक है, अच्छा
अब तो ये बहुत गड़बड़ हो गई, अब हिस्टोरिक है, इसीलिए मैंने कहा, और कंट्रोवर्शियल भी है। क्यों? क्योंकि यहाँ पास एक्चुअली जो मेजोरिटी जजमेंट था और ये जो 6 जजेस थे उनको एक्चुअली ये रियलाइजेशन था कि इस जजमेंट का कॉन्सिक्वेंस क्या होगा, इस जजमेंट का कॉन्सिक्वेंस क्या होगा, एक केओस पूरी कंट्री में होगा। ओके, मतलब एज ऑल सिमिलर प्रीवियस जो अमेंडमेंट्स थे वो वॉइड एब इनिशियो कहला जाएंगे। मतलब कि हर वो अमेंडमेंट जिसके तहत कोई भी फंडामेंटल राइट को कर्टेल किया जाएगा गया था गोलकनाथ केस के पहले, उसको क्या बोला जा रहा है, 1967 के पहले जितने भी अमेंडमेंट ऐसे हुए हैं जो फंडामेंटल राइट को वायोलेट कर रहे हैं वो सारे के सारे वॉइड एब इनिशियो कहला जाएंगे, मतलब वॉइड कहे जाएंगे। तो इस ड्रास्टिक कॉन्सिक्वेंस को रोकने के लिए, इस ड्रास्टिक कॉन्सिक्वेंस को रोकने के लिए यहाँ पास मेजोरिटी जजमेंट ने क्या इंट्रोड्यूस किया था, इट एक्चुअली इंट्रोड्यूस यूएस डॉक्ट्रिन। ओके, यूएस डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग, प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग। ओके, प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग क्या होती है, इस कॉन्टेक्स्ट में एक्चुअली कोर्ट ने ये कहा कि प्रीवियस अमेंडमेंट जो होंगे वो कंटिन्यू रहेंगे। मतलब देखिए, शंकरी प्रसाद केस में क्या बोला कि फंडामेंटल राइट जो है अमेंड किए सकते हैं। क्यों? क्योंकि द पावर टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन इंक्लूडिंग फंडामेंटल राइट दैट इज अवेलेबल इन आर्टिकल 368, आर्टिकल 368। ठीक है, फिर सज्जन सिंह केस आया, सज्जन सिंह केस में क्या बोला गया, सज्जन सिंह केस में बोला गया कि यहाँ पास मेजोरिटी जो थी वो, उसने क्या बोला, शंकरी प्रसाद केस का ही जो है जो स्टैंड था वो कंटिन्यू किया गया, लेकिन माइनॉरिटी ने डाउट एक्सप्रेस किया। फिर गोलकनाथ केस आया, गोलकनाथ केस में क्या बोला जा रहा है कि जो लॉ है आर्टिकल 13 क्लॉज 2 में वो कवर करता है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट को भी, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट भी वो भी इस लॉ में शामिल है। तो उसका नेट इफेक्ट क्या निकला, नेट इफेक्ट ये निकला कि इवन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट कैन नॉट एब्रिज और रिस्ट्रिक्ट एनी फंडामेंटल राइट। तो फंडामेंटल राइट की एक्चुअली सुप्रीमेसी यहां एस्टैब्लिश हुई। लेकिन ये केस कब का है, गोलकनाथ केस है एक्चुअली 1967 का, और 1967 तक बहुत ज्यादा बहुत ऐसे प्रोविजंस आ चुके थे शंकरी प्रसाद के बाद जो फंडामेंटल राइट्स को कर्टेल कर रहे थे। मतलब ऐसे बहुत सारे अमेंडमेंट आ चुके थे, ऐसे कुछ अमेंडमेंट आ गए थे जो फंडामेंटल राइट्स को वायलेट कर रहे थे। अब जब सुप्रीम कोर्ट गोलकनाथ केस में 1968 में ये कह रहा है, 67 में ये कह रहा है कि हर कोई ऐसा एक्ट, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट जो फंडामेंटल राइट को एब्रिज करता है, रिस्ट्रिक्ट करता है, वो वॉइड है उस एक्सटेंट तक जिस एक्सटेंट तक वो वॉइड, जिस एक्सटेंट तक वो किसी फंडामेंटल राइट को रिस्ट्रिक्ट या एब्रिज कर रहा है। ठीक, समझे आप? तो इससे दिक्कत क्या होगी कि हर वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1967 के पहले तक जो फंडामेंटल राइट को वायलेट कर रहा था वो क्या कहलाया जाएगा, वो वाइट एब इनिशियो के मतलब वाइट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो ये डिस डेफिनेटली वुड कॉज केओस इन द कंट्री। ओके, एंड टू अवॉइड दिस काइंड ऑफ केओस मेजोरिटी इन गोलकनाथ केस एक्चुअली इंट्रोड्यूस्ड और यूज द कॉन्सेप्ट, यूज डॉक्ट्रिन ऑफ प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग, प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग। ठीक है, और इस प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग की डॉक्ट्रिन को यूज करते हुए एक्चुअली कोर्ट ने कहा कि जो प्रीवियस अमेंडमेंट्स है अभी तक के 1967 के पहले तक के, मतलब गोलकनाथ केस से पहले जितने अमेंडमेंट्स हैं जो अगर फंडामेंटल राइट्स को एब्रिज कर रहे थे या रिस्ट्रिक्ट कर रहे थे वो कंटिन्यू रहेंगे। ओके, दे विल कंटिन्यू टू बी वैलिड इवन दो दे कर्टेल फंडामेंटल राइट्स। लेकिन अब से, मतलब गोलकनाथ केस के बाद से, वर्डिक्ट के बाद से, पार्लियामेंट वुड हैव नो पावर टू रिस्ट्रिक्ट और डिप्राइव और कर्टेल अ फंडामेंटल राइट बाय अमेंडिंग द कॉन्स्टिट्यूशन। ओके,
तो इस केस में एक्चुअली आर्टिकल 368 के कॉन्टेक्स्ट में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला? विद रिस्पेक्ट टू आर्टिकल 368, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आर्टिकल 368 क्या करता है? इट मेरली प्रोवाइड्स द प्रोसीजर फॉर अमेंडमेंट. ओके, इट मेरली प्रोवाइड्स अ प्रोसीजर फॉर अमेंडमेंट. इट डज नॉट कंटेन द पावर टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन. ओके, द कोर्ट इन गोलकनाथ केस इज सेड दैट आर्टिकल 368 प्रोवाइड्स प्रोसीजर ऑफ अमेंडमेंट एंड एंड डज नॉट यू कैन से डज नॉट कंटेन द पावर टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन. ठीक है, समझ रहे हो? देन कोर्ट ऑल्सो सेड दैट द प्लेनरी लेजिस्लेटिव पावर ओके एंड द रेजिड्यूरी पावर ऑफ पार्लियामेंट That actually takes within its ambit what? The power to amend the constitution. समझिए इस चीज का मतलब समझो. कोर्ट क्या कह रहा है गोलकनाथ केस में कि आर्टिकल 368 क्या है? It just provides the procedure for the amendment of the constitution. It does not contain any power to amend the constitution. ठीक है, ठीक. अभी थोड़ा आप ध्यान से सुनना, ये थोड़ा डिफिकल्ट है इसको समझना, इस पर्टिकुलर वर्ड कोई इस कॉन्टेक्स्ट में. तो आर्टिकल 368 क्या करता है? ये अमेंडमेंट कैसे होना है इस प्रोसीजर को बताता है, प्रोसीजर को बताता है. ठीक है, ये वो प्रोविजन नहीं है जो अमेंडमेंट का पावर देता हो पार्लियामेंट. ओके, सो इट इज नॉट एक्चुअली एन इनेबलिंग प्रोविजन, इट इज एक्चुअली अ प्रोविजन विच टेल्स अबाउट द प्रोसीजर ऑफ द अमेंडमेंट. इट डज नॉट एम्पावर, इट डज नॉट एक्चुअली गिव पावर और कंटेन द पावर टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन. तो फिर भाई पार्लियामेंट के पास अगर आर्टिकल 368 के द्वारा पावर नहीं आ रही अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशन की, तो कौन सा प्रोविजन है जो पावर देता है पार्लियामेंट को अमेंड करने की, कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने की? तो यहां पास गोलकनाथ केस में सुप्रीम कोर्ट क्या बोल रहा है? प्लेनरी लेजिस्लेटिव पावर जो होती है और रेजिड्यूरी पावर जो पार्लियामेंट के पास है, ये दो चीजें हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने की पावर जो है पार्लियामेंट की, वो इन दो प्रोविजंस में कंटेन्ड है. पहले प्लेनरी लेजिस्लेटिव पावर और दूसरा है रेजिड्यूरी पावर ऑफ पार्लियामेंट. अच्छा, इसका सिग्निफिकेंस क्या है? व्हाई कोर्ट इज सेइंग लाइक दिस इन दिस पर्टिकुलर केस? कोर्ट एक्चुअली वांट्स टू कन्वे दैट इफ आर्टिकल 368 जो है, इफ इट डज नॉट इनेबल और इम्पावर द पार्लियामेंट टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन, rather it just lays down the procedure for amendment of the constitution, then it can also not give any special power to the parliament by virtue of which parliament can create anything which is completely new
or new to the extent that the product of that legislation is not going to be covered by law. समझ रहे हो? मतलब शंकरी प्रसाद वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया के केस में, सज्जन सिंह के केस में ये कहा गया कि भैया जो पार्लियामेंट 368 को यूज करके जो प्रोडक्ट निकल रहा है वो लॉ आर्टिकल 13 क्लॉज 2 में जो है उसकी डेफिनेशन के अंदर में नहीं आएगा. ठीक है, तो इससे इंप्लाई क्या होता है कि भाई लॉ कोई ऐसी चीज है जो अलग है और आर्टिकल 368 को जब यूज करके कोई प्रोसीजर कोई अडॉप्ट करके जब कोई कदम लिया जाएगा पार्लियामेंट की तरफ तो वो लॉ से अलग कोई चीज है. गोलकनाथ केस में सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि नहीं, वो लॉ से अलग कोई चीज नहीं है. और कैसे हो सकती है अगर आर्टिकल 368 को यूज करके उसे पैदा किया जा रहा हो या शेप दिया जा रहा हो, कैसे हो सकती है जबकि आर्टिकल 368 सिर्फ और सिर्फ प्रोसीजर बताने के अलावा और कुछ करता ही नहीं है. मतलब आर्टिकल 368 को यूज करेंगे तो जो प्रोडक्ट होगा वो लॉ जो आर्टिकल 13 क्लॉज 2 में जो वर्ड यूज हुआ है उससे अलग और कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि आर्टिकल 368 कोई और स्पेशल पावर नहीं देता. अगर कोई स्पेशल पावर देता तो हो सकता है कि उसको यूज करके, तब आर्टिकल 368 को यूज करके जो फाइनल प्रोडक्ट निकलता वो लॉ से कुछ अलग होता, क्योंकि आर्टिकल 368 कोई पावर नहीं देता है पार्लियामेंट को अदर देन द प्रोसीजर दैट इज अडॉप्टेड और दैट शुड बी अडॉप्टेड फॉर द अमेंडमेंट. दैट इज व्हाई द प्रोडक्ट विच विल बी द रिजल्ट ऑफ द एप्लीकेशन ऑफ आर्टिकल 368 इज नॉट गोइंग टू बी एनी डिफरेंट फ्रॉम द वर्ड लॉ दैट हैज बीन मेंशन्ड बाय आर्टिकल 13 क्लॉज 2. ओके, तो जब ये कोई स्पेशल पावर नहीं देता तो इसको इस्तेमाल करके जो पार्लियामेंट करेगी वो लॉ से अलग और कोई चीज नहीं होगी, और इसीलिए फंडामेंटल राइट को वॉयलेट करने वाला प्रोविजन भी, मतलब या फिर आप कहें कि सिंपली कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी, वो लॉ ही कहलाएगा. और अगर वो लॉ कहलाएगा तो आर्टिकल 13 क्लॉज 2 के द्वारा कवर होगा, और अगर ऐसा होगा तो फंडामेंटल राइट को रिस्ट्रिक्ट या एब्रेस नहीं कर सकता. सिंपल, ठीक है. तो यहां पास कोड ये कह रहा है कि द वर्ड लॉ जो रिजल्ट निकलता है वो ये है कि द वर्ड लॉ इन आर्टिकल 13 क्लॉज 2 includes the constitutional amendments, ठीक है. समझ रहे हैं इस चीज को? आई थिंक दिस इज क्लियर. बहुत टफ नहीं है, बस थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है. ठीक है, अभी कहानी खत्म नहीं हुई. अभी आपने तीन इंपॉर्टेंट केस देख लिए. पहला है शंकरी प्रसाद वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, ओके. दूसरा है सज्जन सिंह केस, और तीसरा है ये गोलकनाथ केस. जो अभी फाइनल कंक्लूजन निकल के आ रहा है वो ये है कि फंडामेंटल राइट्स क्या है, कैन नॉट बी अमेंडेड. फंडामेंटल राइट्स कैन नॉट बी अमेंडेड. शंकरी प्रसाद वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया के केस में कहा गया कि फंडामेंटल राइट्स कैन बी अमेंडेड. सज्जन सिंह केस में उस चीज को रिट्रेट किया गया, हालांकि मेजोरिटी के द्वारा, ओके. माइनॉरिटी ने वहां पास डाउट एक्सप्रेस किया था उस पर्टिकुलर जजमेंट. फिर गोलकनाथ केस, इट वॉज अलेवन जजेस बेंच केस. इट एक्चुअली इज कंक्लूडिंग दैट नो, फंडामेंटल राइट कैन नॉट बी अमेंडेड. एंड बिकॉज द जजेस न्यू दैट देयर स्टैंड, देयर वर्डिक्ट इज गोइंग टू क्रिएट केओस इन द कंट्री, बिकॉज इट इज 1967 एंड आफ्टर शंकरी प्रसाद वेरियस लेजिस्लेशंस हैव बीन मेड whereby they have been curtailing or abridging the fundamental right. And that is why court in Gulaknath case actually also declared that it is going to adopt the doctrine of prospective overruling, whereby all the earlier provisions which have
been made by using Article 368, whereby certain legislations have been abridging or restricting the fundamental rights, will continue to be valid. Okay, will continue to be valid. That is what we know as US doctrine of prospective overruling. Okay. Achha. इसको आगे देखिए कि जैसे यहां पास क्या था, कंटेंशन दैट द पावर टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन इज सोवरेन पावर एंड द पावर इज सुप्रीम टू द लेजिस्लेटिव पावर, इट डज नॉट परमिट एनी इंप्लाइड लिमिटेशंस एंड दैट द अमेंडमेंट मेड इन द एक्सरसाइज ऑफ दैट पावर इन्वॉल्व द पॉलिटिकल क्वेश्चंस व्हिच आर आउटसाइड द स्कोप ऑफ जुडिशियल रिव्यू कैन नॉट बी एक्सेप्टेड. ओके समझ रहे हो इसको, मतलब आई थिंक दिस इज क्लियर. गोलकनाथ केस में जो रिजल्ट निकल के आ रहा है वो ये, जिसको मैंने अभी यहाँ आपके सामने समराइज किया. ये कहना कि कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने की जो पावर है वो एक सोवरेन पावर है और वो पावर लेजिस्लेटिव पावर जो है उससे सुप्रीम है. ये चीज ऐसी कोई लिमिटेशन को परमिट नहीं करता जिससे कोई ऐसा अमेंडमेंट
इंट्रोड्यूस किया जा सके उस पावर को एक्सरसाइज करने के दौरान, ओके, जो एक ऐसा पॉलिटिकल क्वेश्चन इन्वॉल्व करती हो जो ज्यूडिशियल रिव्यू के बियॉन्ड हो, ये ऐसा कंटेंशन एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता। दिस इज एक्चुअली व्हाट कोर्ट इज सेइंग, ओके। मतलब कोर्ट ये कह रहा है कि देयर इज नथिंग इन द नेचर ऑफ द अमेंडिंग पावर विच एक्चुअली इनेबल्स द पार्लियामेंट टू ओवरराइड द एक्सप्रेस और इम्प्लाइड लिमिटेशन ऑन दैट पावर, ओके। देयर इज नथिंग amending और है। देखिए, अगर आप याद करें तो शंकरी प्रसाद वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया केस में जब ये बोला गया कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट का जो प्रोडक्ट है वो लॉ नहीं कहलाएगा, जो वर्ड लॉ 13 क्लॉज 2 में यूज किया गया, तो वो नेट रिजल्ट क्या निकल रहा है वहां पास? नेट रिजल्ट ये निकल रहा है कि एक पार्लियामेंट की अमेंडिंग पावर है जो कॉन्स्टिट्यूएंट पावर है, और दूसरी है लेजिस्लेटिव पावर। लेजिस्लेटिव पावर का रिजल्ट होता है लॉ, और कॉन्स्टिट्यूएंट पावर का रिजल्ट होता है कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट, और इसी वजह से कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट लॉ से अलग है, ठीक है। ये शंकरी प्रसाद वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया के केस में बता, और इस वजह से कॉन्स्टिट्यूएंट अमेंडमेंट एक्ट लॉ के डेफिनेशन में नहीं आएगा, और इसी वजह से जब कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा कोई फंडामेंटल राइट एब्रिज किया जा रहा है, रिस्ट्रिक्ट किया जा रहा है, तो वो अलाउड है, हालांकि लॉ अलाउड नहीं है, ओके। मतलब सिंपल और लेजिस्लेशन से फंडामेंटल राइट एब्रिज या रिस्ट्रिक्ट नहीं किया जा सकते, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करके फंडामेंटल राइट एब्रिज या रिस्ट्रिक्ट किए जा सकते हैं, ये शंकरी प्रसाद केस में कोर्ट कह रहा है। लेकिन गोलकनाथ केस में कह रहे हैं कि अमेंडिंग पावर में कुछ ऐसा खास नहीं है जो पार्लियामेंट की जो एक्सप्रेस या इम्प्लाइड वे में जो पावर है उसमें कुछ अलग हो या ओवरराइड कर सके वो लिमिटेशन जो ऑलरेडी उसकी अमेंडिंग पावर में शामिल है। मतलब ये नेट रिजल्ट कह रहा निकल रहा है कि देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन कॉन्स्टिट्यूएंट पावर एंड द लेजिस्लेटिव पावर ऑफ द पार्लियामेंट, एंड दैट इज व्हाई देयर विल बी नो डिफरेंस बिटवीन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट एंड लॉ, एंड दैट इज व्हाई CAA दैट इज कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट विल बी इंक्लूडेड इन द डिफिनीशन ऑफ लॉ और द एक्सप्रेशन ऑफ लॉ दैट इज यूज्ड इन आर्टिकल 13 clause 2. The net result will be that even the Constitutional Amendment Act cannot abridge or restrict the fundamental right. Okay, I think now this is clear, completely clear. Okay?
यहाँ क्या है कि कॉन्स्टिट्यूशन, ये कहा जा रहा है कॉन्स्टिट्यूशन इनकॉर्पोरेट्स एन इम्प्लाइड लिमिटेशन दैट फंडामेंटल राइट्स आर आउट ऑफ द रीच ऑफ पार्लियामेंट. ओके, समझ रहे हो? कहा ये जा रहा है द कॉन्स्टिट्यूशन इनकॉर्पोरेट्स वॉट, इट इनकॉर्पोरेट्स एन इम्प्लाइड लिमिटेशन. ठीक है, इम्प्लाइड लिमिटेशन दैट फंडामेंटल राइट्स क्या है, फंडामेंटल राइट्स आर आउट ऑफ द रीच ऑफ पार्लियामेंट. ठीक है, आउट ऑफ द रीच ऑफ पार्लियामेंट. समझ रहे हो? ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन मतलब इसमें यह भी कहा गया था एक्चुअली कि द इनकैपेसिटी ऑफ द पार्लियामेंट देयरफॉर इन एक्सरसाइज ऑफ इट्स अमेंडिंग पावर और टू मॉडिफाई और रिस्ट्रिक्ट और इम्पेयर फंडामेंटल राइट विच इज गिवन इन पार्ट थ्री अराइजेस फ्रॉम द स्कीम ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. है ना, स्कीम ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन और जो नेचर ऑफ फ्रीडम है जो दी गई है. ठीक है, ठीक है, तो क्या इसका रिजल्ट ये निकल रहा है फंडामेंटल राइट्स किसी भी तरह से अब्रिज नहीं किया सकते या चेंज नहीं किया सकते? इसमें इस कॉन्टेक्स्ट में ये बोला गया कि नहीं, वो चेंज किया सकते हैं. मतलब ये बोला गया कि अगर किसी भी तरह का ऐसा चेंज जो राइट्स को, फंडामेंटल राइट्स को कर्टेल करेगा, वो किसके द्वारा किया जा सकता है? वो सिर्फ और सिर्फ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा किया जा सकता है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा किया जा सकता है. ओके, दिस इज एक्चुअली व्हाट कोड इज सेइंग. और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली कैसे पैदा हो सकती है? दिस कैन बी इन्वोक्ड बाय पार्लियामेंट बाय इनएक्टिंग अ लॉ फॉर दैट पर्पस. मतलब कि गोलकनाथ केस में जो रिजल्ट निकल रहा है वो ये है कि हाँ, अब फंडामेंटल राइट्स सिर्फ एक केस में क्या है, चेंज किए जा सकते, कर्टेल किए जा सकते हैं. कर्टेलमेंट कैसे हो सकता है? एक कॉन्स्टेंट असेंबली बने. कॉन्स्टेंट असेंबली कैसे बनेगी? कॉन्स्टेंट असेंबली तो पहले बनी थी, अब कैसे बनेगी? एक पार्लियामेंट के लॉ के द्वारा. तो पार्लियामेंट पहले लॉ क्रिएट करके लॉ से कॉन्स्टेंट असेंबली को क्रिएट कर, और कॉन्स्टेंट असेंबली वो क्या करेगी, फंडामेंटल राइट को कर्टेल कर सकती है. ओके, दिस इज एक्चुअली द मतलब नेट रिजल्ट. आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं तो यहाँ पास नेट रिजल्ट जो ये है गोलकनाथ केस में कि देयर इज नो डिफरेंस बिटवीन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट एंड लॉ, एंड दैट इज व्हाई इवन द कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट कैन नॉट एक्चुअली कर्टेल फंडामेंटल राइट, एब्रिज और रिस्ट्रिक्ट एनी फंडामेंटल राइट. ओके, अच्छा, अब इसको रिस्पॉन्ड किया पार्लियामेंट. मतलब समझ रहे हैं कि ये जो डिसीजन था ये बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया गया था गोलकनाथ केस का, बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म एक्चुअली यहाँ पास मिला था इस केस को. तो इसको काउंटरेक्ट करने के लिए, बिकॉज इट वॉज ऑलरेडी वाइडली क्रिटिसाइज दिस डिसीजन बाय द सुप्रीम कोर्ट, तो इसको काउंटरेक्ट करने के लिए पार्लियामेंट में 24th अमेंडमेंट एक्ट पास किया. ओके, तो टू काउंटर एक्ट द वाइडली क्रिटिसाइज्ड जजमेंट, आई एम टॉकिंग अबाउट गोलकनाथ केस और सुप्रीम कोर्ट. ओके, पार्लियामेंट क्या किया, पार्लियामेंट पास्ड 24th Amendment Act, 24th Constitutional Amendment Act. ओके, ठीक है,
और इसने क्या किया, इट एक्चुअली प्रोवाइडेड, और यू कैन से इट एक्चुअली प्रोवाइडेड द पार्लियामेंट द पावर Parliament with the power कौन सी पावर टू अमेंड एनी पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन इंक्लूडिंग वॉट इंक्लूडिंग पार्ट थ्री इंक्लूडिंग पार्ट थ्री ओके और ये 24th अमेंडमेंट एक्ट ही एक्चुअली कहा चैलेंज किया गया केशवानंद भारती केस में, जो सबसे इंपॉर्टेंट माइलस्टोन है यहाँ पास. तो 24th अमेंडमेंट एक्ट वाज एक्चुअली चैलेंज इन केशवानंद भारती केस, केशवानंद भारती केस. ठीक है, केशवानंद भारती वर्सेस स्टेट ऑफ केरला 1973 का एक्चुअली केस है. और ये था गोलकनाथ केस में कितनी 11 जजमेंट थी और दिस वाज अ 13 जजमेंट, अभी तक की हाईएस्ट. ठीक है, और इस केस में एक्चुअली वेरियस रेफरेंसेस वर मेड टू द डिबेट्स इन द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली. ठीक है, मतलब कॉन्स्टिट्यूट असेंबली में क्या डिबेट हुए थे उसके बहुत सारे रेफरेंसेस यहाँ पास दिए गए. और कॉन्स्टिट्यूट असेंबली में स्पेशली एक्चुअली ड्राफ्टिंग कमेटी का भी जो डिबेट था उसमें भी जो रेफरेंसेस थे वो दिए गए थे केशवानंद भारती केस में. इवन मिस्टर नेहरू मतलब पंडित नेहरू और डॉक्टर अम्बेडकर के स्पीचेस थे उनके भी रेफरेंस यहाँ पास शामिल हुए थे. ओके, और एक बहुत स्ट्रॉन्ग केस यहाँ पास एक्चुअली बताया गया था कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो दे आर एक्सक्लूडेड फ्रॉम द बार दैट इज अंडर आर्टिकल 13 क्लॉज 2 जो गोलकनाथ केस में खत्म कर दिया गया था. ओके, मतलब यहाँ पास ये ट्राई किया गया था, ये एस्टैब्लिश करने के लिए ट्राई किया गया था कि ऑल द अमेंडमेंट्स वायलेटिव ऑफ फंडामेंटल राइट्स आर क्लियरली अनकॉन्स्टिट्यूशनल वॉइड, ये जो है इसको रिवाइज किया जाए. समझ रहे हो, तो ये एक बहुत हिस्टोरिक जजमेंट है. और सबसे पहली बात कि इस पर्टिकुलर केस में कोर्ट ने 24th अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट की वैलिडिटी को क्या किया था, अपहोल्ड किया था, अपहोल्ड किया था. और ये बोला गया था कोर्ट के द्वारा कि अपनी कॉन्स्टिट्यूएंट पावर को एक्सरसाइज करते हुए, कॉन्स्टिट्यूएंट पावर को एक्सरसाइज करते हुए जो पार्लियामेंट है इट वाज एक्चुअली ऑथराइज्ड टू अमेंड बाय एडिशन वेरिएशन रिपील एनी प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, एनी प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर सकती है. ठीक है, ये कहां बोला जा रहा है, केशवानंद भारती केस में. अच्छा, इसी कॉन्टेक्स्ट में 24th अमेंडमेंट की भी बात है. तो 24th अमेंडमेंट क्या कर रहा था कि विच एक्चुअली 24th अमेंडमेंट क्वालिफाइज द राइट टू प्रॉपर्टी वाज आल्सो अपहेल्ड इन सब्सटेंस बाय द सुप्रीम कोर्ट. ओके, समझ रहे हो आप. तो केशवानंद भारती केस में ये डिसाइड किया गया कि नहीं, 24th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट क्या है, ये कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है और कॉन्स्टिट्यूएंट अपनी कॉन्स्टिट्यूएंट पावर को एक्सरसाइज करते हुए, अपनी कॉन्स्टिट्यूएंट पावर को एक्सरसाइज करते हुए पार्लियामेंट किसी भी तरह का, किसी भी तरह का अमेंडमेंट कर सकती है. अच्छा, एक्चुअली 24th अमेंडमेंट में जो सेकेंड जो प्रोविजन था जो जुडिशियल रिव्यू को कर्टेल कर रहा था उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया गया था. ठीक है, वो भी सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बोल दिया गया था अनकॉन्स्टिट्यूशनल. ओके, लेकिन
एक बहुत इम्पॉर्टेंट डॉक्ट्रिन को यहाँ पास इंट्रोड्यूस किया गया कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा, सॉरी कोर्ट के द्वारा, और वो इम्पॉर्टेंट डॉक्ट्रिन क्या थी, बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। तो एसेंशियली अगर आप बात करें कि केशव नंद भारती केस में एक्चुअली सुप्रीम कोर्ट ने कहा क्या, कहा ये कि पार्लियामेंट बाय वे ऑफ एक्सरसाइजिंग इट्स कॉन्स्टिट्यूएंट पावर इज एम्पावर्ड टू मेक एनी काइंड ऑफ अमेंडमेंट इन द कॉन्स्टिट्यूशन। इट कैन अमेंड इवन द आर्टिकल 368 इटसेल्फ, ओके, बट इट कैन नॉट अल्टर द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, अब ये बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, क्या इसकी कोई एक एग्जॉस्टिव लिस्ट है, क्या हम किसी एक लिस्ट से पता कर सकते हैं कि बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, ऐसा कुछ नहीं है। ओके, तो बेसिक स्ट्रक्चर इज नॉट एक्चुअली अबाउट एनी एग्जॉस्टिव लिस्ट गिवन एनीवेयर, बट इट कंसिस्ट ऑफ वेरियस प्रोविजंस, और वो भी बहुत क्लियर वे में बताई गई थी, और उनको बहुत सारी अलग अलग वर्डिक्ट्स में एक्चुअली फैला हुआ है कि इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने इस पर्टिकुलर प्रोविजन को बेसिक स्ट्रक्चर बोल दिया, फिर नेक्स्ट केस में किसी और पर्टिकुलर प्रोविजन को बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट बोल दिया, तो ऐसे हुआ है। ओके, तो बेसिक स्ट्रक्चर को आप समझिए। बेसिक स्ट्रक्चर देखिए, इसमें क्या है कि केशवानंद भारती केस 1963 में वहां पास बेसिक स्ट्रक्चर को इन्यूमरेट करने के कॉन्टेक्स्ट में एक्चुअली सुप्रीम कोर्ट ने बोला क्या था, उसने बोला था कि ये जो लिस्ट है जिसको हम बेसिक स्ट्रक्चर्स बोल रहे हैं, एक्चुअली उन्होंने कई सारे प्रोविजंस बताए थे जो मैं अभी बताने वाला हूँ आपको, ये एग्जॉस्टिव कोई लिस्ट नहीं है। तो बेसिक स्ट्रक्चर जो हम बता रहे हैं, जजेस यहाँ पास बोल रहे हैं केशवानंद केस में, केशवानंद भारती केस में, कि जो यहाँ पास बताया जा रहा है कि बेसिक स्ट्रक्चर है, ये कोई एग्जॉस्टिव लिस्ट नहीं है, इसके अलावा भी बहुत सारे चीजें होंगी जो बेसिक स्ट्रक्चर को, बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट बनेंगे। केशवानंद भारती केस में जैसे फॉर एग्जाम्पल सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ये भी पार्ट है बेसिक स्ट्रक्चर का। फिर जैसे रिपब्लिकन एंड डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, रिपब्लिकन एंड डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, ठीक है, फिर जैसे सेकुलर कैरेक्टर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक, सेपरेशन ऑफ पावर, powers between all, between legislature, executive, judiciary, ठीक है, फिर federal character of the constitution, ठीक है, unity and integrity of India, unity and integrity of the nation, ठीक है, सोवरेनिटी ऑफ कंट्री, सोवरेनिटी ऑफ इंडिया, ओके, डेमोक्रेटिक कैरेक्टर ऑफ पॉलिटी, ये सारे के सारे क्या है सुप्रीम कोर्ट ने बोला केशवानंद भारती केस में, दीज आर ऑल द पार्ट ऑफ द बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, बेसिक, बट judges also said that this is not the exhaustive list. That means what? This will contain various other things also. ठीक है? समझ रहे हैं आप इस बात को? So this is about the basic structure. So present जो condition है, वो ये है कि जो constitution की amend, constitution को amend करने की power है पार्लियामेंट के पास, दैट इज अ कॉन्स्टिट्यूएंट पावर, बाय एक्सरसाइजिंग दैट कॉन्स्टिट्यूएंट पावर पार्लियामेंट कैन ब्रिंग अबाउट एनी काइंड ऑफ चेंज इन द कॉन्स्टिट्यूशन, ओके, इंक्लूडिंग द चेंजेस इन द आर्टिकल 368 इटसेल्फ,
but it must, it cannot change the basic structure of the constitution, not change the basic structure of the constitution. ठीक है, ये रहा आपका अमेंडमेंट का प्रोसीजर और अमेंडमेंट के प्रोसीजर से रिलेटेड केसेस. ओके, सो दिस वाज ऑल अबाउट क्लास टुडे. थैंक यू वेरी मच.